क्या होगा अगर आप एक ऐसी बोट पे मूव करो जो स्टिल वाटर में है, मतलब वाटर भी स्टिल है और बोट मूव करी है, तुम उस पे मूव करो। तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, एवरी एक्शन हैज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। मतलब जब तुम बोट पे आगे की तरफ मूव करोगे, उस पे वॉक करोगे, चलोगे, तो वो तुम्हारा एक्शन हुआ जो तुम फॉरवर्ड डायरेक्शन में कर रहे हो। अब बोट बैकवर्ड मूव करेगी, जो हुआ रिएक्शन, जो एक अपोजिट डायरेक्शन में हो रही है। तो इससे हमें ये भी पता चलता है कि कभी कभार ज्यादा आगे चलने से जिंदगी में कुछ चीजें पीछे छूट जाती हैं।